वो कहते हैं दो पहाड़ियों को सिर्फ पुल ही नहीं जोड़ते, खाई भी जोड़ती है। वो कहते हैं हद है प्रेम हमेशा मुसीबत की तरह आया, कोई मुसीबत कभी प्रेम की तरह नहीं आई। वो कहते हैं मेरे पास एक ही घर है, उसका रंग सफेद है, कभी वो सादा तो कभी उस पर लाइनें खींची होती हैं और उस पर लिखा जाता है दुनिया की आंधी में वो उड़ न जाए, इसलिए हर रात उस पर एक आंसू रख देता हूं। वो कहते हैं कितनी ही पीड़ाएं हैं जिनके लिए कोई ध्वनि नहीं। वो कहते हैं तुम बहेलियों के बुतों पर फूल न चढ़ाया करो, तुम बहेलियों के बुतों पर फूल न चढ़ाया करो, इससे चिड़ियों के पंखों में दर्द पड़ता है। वो कहते हैं एक धुली पूछी स्लेट से अधिक खुश दुनिया में और कुछ नहीं होता। वो कहते हैं वो मुझसे इस तरह बात करती है जैसे गलत कब्र पर फूल रखती है। वो कहते हैं आत्महत्या का बेहतरीन तरीका होता है इच्छा की फिक्र किए बिना जीते चले जाना। वो कहते हैं अधूरे वाक्य बेहद कारगर होते हैं, उनमें संभावनाओं के अनंत पराग कण होते हैं। वो कहते हैं ये पूरा संसार ईश्वरत्व की आकांक्षा का संताप है। वो कहते हैं प्रेम में दुआएं लगती हों कि न लगती हों, शाप तुरंत लग जाते हैं। वो कहते हैं मैं आधी समझी गई पंक्ति हूं, अभी आधा काम बाकी है तुम्हारा। वो कहते हैं दुख के लिए हमेशा तर्क तलाशना एक खराब किस्म की कठोरता है। वो कहते हैं उस आत्मा का क्या अर्थ जो अपनी उपस्थिति बताने के लिए देह की मोहताज हो। वो पूछते हैं प्रेम की पराकाष्ठा क्या होती है। वो कहते हैं हम घर पहुंचने का जितना इंतजार करते हैं उससे कहीं ज्यादा घर हमारा इंतजार करता है। वो कहते हैं कोई तुम्हें सुन लेता है तो इसमें तुम्हारे बोलने का गौरव नहीं, सुन लेने की उसकी इच्छा का है। वो कहते हैं मैं उन्हें भूल गया जिन्होंने यथार्थ में मेरे साथ बुरा किया, मेरी प्राथमिकताएं स्पष्ट हैं। वो कहते हैं संसार में जितनी क्रूरता है उससे कविता अभी कम है। वो कहते हैं तुम्हारे बालों की सबसे उलझी लट हूं, जितना खींचूंगा उतना दुखूंगा। वो कहते हैं कुछ धोखे भरोसे के लायक होते हैं। वो कहते हैं मैं मीठा नहीं बोल पाता क्योंकि मैं नदियों से नहीं आया, मैं मीठा नहीं बोल पाता क्योंकि मैं नदियों से नहीं आया, मैं समंदर से आया हूं, समंदर के शहर में जन्मा और नदियों के शहरों में भटका, मैंने अपनी सारी यात्राएं उल्टे चलकर की हैं। वो कहते हैं